यहाँ से मुझे अगर राइट जाना है तो इंडिकेटर कम से कम 30-50 मीटर पहले। अब देखिए ये ब्रेकर टाइप में आ गया, इसको हल्का सा ब्रेक लगाएंगे हम और फर्स्ट गियर का हैंड ये। अब धीरे धीरे देखो गाड़ी की मतलब गाड़ी रुकनी नहीं है। और ये हमारा फेस देखो कहाँ पे, मैंने अपने फेस के सीधे में लगा रखा कैमरा, ये देखिए ठीक है। और यहाँ से मुझे क्या दिख रहा है अपने मिरर में, मेरे फेस से देखिए, ये देखिए फेस से मुझे क्या दिख रहा है, मतलब जहाँ पे मेरे अपना ड्राइविंग सीट होती है उसकी पोजीशन है मेरी ये। और ये बैक कैमरे में क्या दिख रहा है मुझे, ठीक है। और राइट साइड के मिरर में ये देखो क्या दिख रहा है, मिरर कैसे सेट करना है, ये है प्रॉपर मिरर। हल्का सा दिखना चाहिए आगे वाला डोर हैंडल, ये प्रॉपर होना चाहिए। देखिए मैं आया, पहले मैंने सेट किया मिरर, उसके बाद ही आप चाबी लगाओ गाड़ी में। ये कल कोई एक्सीडेंट हुआ होगा यहाँ पे, एक गाय का बच्चा मरा है, ये देखिए। और स्टीयरिंग को मैंने यहाँ पकड़ रखा, जरूरत नहीं है यहाँ पे तेज घुमाने की। इतने में ही गाड़ी इधर भाग गई, देखो ये इतने में ही भाग गई। अब यहाँ गया मैं यहाँ पे आ गया तो सीधा कर दूंगा, बस इतना सीधा करा, फिर वापस वहीं रख देना है। ये देखिए पैर मेरा ये, और दूसरा पैर मेरा यहाँ पे है, आराम से कोई दिक्कत नहीं है। कभी भी पैडल के नीचे नहीं डालने आपको पैर।